झुलेलाल नागरी पतसंस्थेची तेरा फेब्रुवारी रोजी निवडणूक संस्थेचे संस्थापक अध्यक्ष राम साधवानी यांच्या नेतृत्वाखाली विमान निशाणी घेऊन नम्रता पॅनल निवडणूक रिंगणात उतरला आहे त्यांनी तमाम मतदारांना करून संस्थेचे नाशिक धुळे जळगाव देवाली कॅम्प जेल रोड या पाच शाखांसह नाशिक रोडला चार कोटींची भव्य वास्तू व वा चार हजार एकशे सभासद असलेले झुलेलाल नागरी सहकारी पदसंस्थेची पंचवार्षिक निवडणूक तेरा फेब्रुवारीस होत आहे दोन हजार पासून ते दोन हजार पर्यंत संस्थेवर प्रशासक कार्यरत होता खर्चात कपात करण्याच्या दृष्टीने जळगाव धुळे देवाली कॅम्प जेल रोड नाशिक येथील पाचही शाखा बंद करून केवळ नाशिक रोडच्या मुख्य कार्यालयातील शाखा सध्या कार्यान्वित आहे संस्थेवरील देयक चौऱ्याण्णव टक्के आल्याने आता संस्था पुन्हा नव्याने जोमाने उभारणी करण्याचे स्पर्धेत संस्थापक अध्यक्ष राम साधवानी यांच्या नेतृत्वाखाली विमान निशाणी घेऊन नम्रता पॅनल निवडणूक रिंगणात उतरले आहे राम साधवानी यांच्या पॅनल अक्षरा सुनीता राजकुमार बोजवानी जगदीश हिरानंद સાધવાની રામ ભગતરામ રામવાની પદમા હેમચંદ કટારીયા ભગવાન ટીકમદાસ मंगवानी चंद्रकांत प्रीतमदास साधवानी स्वातीराम हे निवडणूक रिंगणात उतरले असून आपण आपले बहुमूल्य मत विमान या निशाणीवर शिक्का मारून नम्रता पॅनलला प्रचंड बहुमताने विजय करा ही नम्र विनंती करण्यात आली आहे दोन महिला राखीव जागांसाठी पाच महिला निवडणूक रिंगणात उतरल्या आहेत तर सर्वसाधारण सहा जागांसाठी बारा उमेदवार निघणात उतरले आहेत एकूणच ही निवडणूक अतिशय चुरशीशी होणार आहे दोन्ही पॅनलचे निवडणुकीचे मतदान सकाळी आठ ते चार या वेळेत झुलेलाल मंदिर कलानगर जेलरोड येथे होणार आहे जय झूलला मैं राम भगतराम साधवानी फाउंडर चेयरमैन ऑफ झूलेलाल पद संस्था मैं जब नासिक रोड के धनलक्ष्मी पद संस्था का वाइस चेयरमैन था तब मुझे ऐसे लगने लगा कि इस अनुभव का फायदा उठाकर क्यों न मैं अपने सिंधी सिंधी भाइयों के लिए एक पद संस्था शुरू करूँ अपने व्यवसाय को लगने वाले छोटे मोटे कर्जे के लिए फाइल लेकर इधर उधर घूमते हुए मेरे घूमते हुए मेरे समाज के भाइयों को देखकर मुझे बहुत बुरा लगता था इसलिए मैंने 17 जुलाई उन्नीस को सिर्फ 300 सिंधी भाइयों को लेकर ज्वेलर पद संस्था की शुरुआत की मुझे अभी भी वह दिन याद है हमने गणेश मार्केट में सिर्फ 300 स्क्वायर स्क्वेयर फीट की जगह में पत्र संस्था का, का काम शुरू किया था शुरू से ही समाज के लोगों ने मुझे अच्छा सहकार सहकार किया धीरे धीरे नासिक रोड में अपने ज्वेलर पत्र संस्था का नाम सबको मालूम होने लगा डिपोजिट पे डिपॉजिट पे अच्छा ब्याज और विनम्र तुरंत सेवा इसकी वजह से पथ संस्था में डिपॉजिट आने लगा और समाज के जरूरतमंद लोगों कर्ज बांटना शुरू हो गया मुझे कहने में यह गर्व होता है कि नासिक रोड में जो भी बड़े व्यवसाय है उनको शुरुआत में हमारे पथ संस्था ने ही लोन दिया था धीरे धीरे पथ संस्था का कारोबार इतना बड़ा कि गणेश मार्केट की जगह छोटी लगने लगी फिर सभी संचालकों के विचार विनिमय से मैं से नासिक रोड में ही शिवाजी पुतले के पीछे पाँच हज़ार स्क्वेयर फीट की एक जगह संस्था ने खरीद ली उस जगह में हमने अच्छा काम किया जैसे कि फर्नीचर इंटीरियर मीटिंग हॉल यह सब देखकर सब दंग रह गए 14 जनवरी 2001 में लोकसभा अध्यक्ष श्री मनोहर जी जोशी द्वारा और फाइनेंस मिनिस्टर राज्य मंत्री श्री बाला साहेब विखे पाटिल के इनके उपस्थिति में भव्य झूललाल भवन का उद्घाटन समारंभ हुआ श्री विखे विखे पाटिल और मनोहर जी जोशी ने इन दोनों ने अपनी प्रशंसा की भरपूर प्रशंसा की रोड में जेल रोड देवराली कैंप नासिक दुलिया और जलगांव इन जगहों पर झूललाल प्रस्था के शाखा विस्तार धीरे धीरे हुआ ये सभी शाखा हमने झूललाल भवन की तरह संपूर्ण एयर कंडीशन और कंप्यूटराइज बनाई पूर्व विधानसभा अध्यक्ष अरुण भाई गुजराती आमदास रोहित पाटिल इन जैसे बड़े हस्तियों के हाथ से इन सभी शाखाओं का उद्घाटन हुआ इन सभी मान्यवरों ने अपनी पदसंस्था के कामकाज के बारे में संतोष जताया शुरू से ही अपनी पदसंस्था का कारोबार कंप्यूटराइज था इसलिए अपने पद नासिक विभाग में एक रोल मॉडल की तरह रोल मॉडल की तरह उभर आई अपने व्यापारी भाइयों को दिल्ली कलकत्ता चेन्नई मुंबई इन जैसे बड़े शहरों में पैसे भेजने के लिए डिमांड ड्रॉप सुविधा देने वाली झूले पद सबसे पहला नाम था पथसंस्था के माध्यम से हमने झूललाल मंदिर ट्रस्ट और छापरू पंचायत ट्रस्ट को नियम में न होने के बावजूद भी कर्ज दिया महाराष्ट्र में झूलेलाल पद संस्था का एक में ऐसी पद संस्था थी जिस पद संस्था ने बोनस शेयर के स्वरूप में पच्चीस परसेंट बोनस शेयर अपने सभासदों को दिया हमने अपने सभा दिया हमने अपने सभासदों को पूज्य झूललाल भगवान की प्रतिमा का दस ग्राम का चांदी का सिक्का गिफ्ट के तौर पर बांटा सन दो हजार तक इतना सब कुछ होने के बावजूद नासिक के सहकारी क्षेत्र में जो हलचल मच गई उसका इफेक्ट अपनी पत्र संस्था पर धीरे धीरे आने लगा नासिक में बड़े बड़े सरकारी बैंकों में डिपॉजिटर की लाइनें लगने लग गई और बैंक वालों ने ऐसा भी कहना शुरू कर दिया कि पत्र संस्था के डिपॉजिट को कोई इंश्योरेंस गारंटी नहीं है इसलिए हमारे पद संस्था में भी डिपॉजिटर ने लाइन लगाना शुरू कर दिया तो मैं हमारी पद संस्था में लगभग सौ करोड़ डिपॉजिट जमा था हमने संचालक मंडल और समाज के प्रतिष्ठित लोगों ने लगभग साठ करोड़ रुपये डिपॉजिटर को वापस कर दिया ताकि अपने समाज का नाम खराब न हो अपने समाज के दो बड़े डिपॉजिटर को मैंने अपनी जमीन तक डिपॉजिट के बदले में लिख कर दी जिसका नाम अगर मैं डिक्लेयर कर दूँ तो आप हक्का बक्का हो जाएंगे हो जाएंगे मेरे घर पर भी रोज कम से कम पाँच सौ लोग अपना पैसा मांगने के लिए आते थे उनकी गालियाँ सुनकर भी मैं डर कर खड़ा रहा उसके बाद भी डिपॉजिटर को पैसा वापस देने की हमारी कोशिश चल रही थी मगर संचालक मंडल का कार्यकाल समाप्त होने पर संस्था पर सरकार खाते ने प्रशासक नियुक्त किया प्रशासक नियुक्त होने के बाद प्रशासक ने वन टाइम सेटलमेंट स्कीम लाकर करीबन दस करोड़ रुपया लोन वसूल करके लोगों को वापस दिया प्रशासक का कार्यकाल डेढ़ साल में खत्म हो गया प्रशासक का नियुक्त काल खत्म होने के बाद फिर से एक बार बहुजन समाज का प्रशासक मंडल संस्था पर नियुक्त कर दिया गया संस्था के प्रशासक मंडल हटाने के लिए मैं हाईकोर्ट गया और हाईकोर्ट से इलेक्शन की परमिशन लेकर आया सरकार विभाग की अट्ठासी की कार्रवाई के कारण हम पुराने संचालक पुराने संचालक चुनाव नहीं लड़ सकते थे इसलिए मैंने चुनाव बिन विरोध करके मेरे पत्नी स्वातिराम साधवानी को चेयरमैन बनाया बनाया हमने कर्जदारों से पैसा वसूल किया और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा डिपोजिटर को बांटा आज भी अपनी झुलात प्रस्था महाराष्ट्र में एक ऐसी प्रशसंस्था है जिसने ज़्यादा से ज़्यादा डिपोजिटर को वापस किया इसी वजह से आज हमारे सिंधी भाई चांद से अपना कारोबार अपने नासिक में कर रहे हैं और उन पर कोई उंगली नहीं उठा रहा है आज जबकि फिर से झुलात प्रसंस्था का इलेक्शन डिक्लेयर हुआ है हमने यह इलेक्शन बिन विरोध होने की पूरी तरह कोशिश की है संस्था के इतिहास में पहली बार संचालक मंडल के लिए इलेक्शन हो रहा है आप सभी सिंधी भाई समझदार है मैं आपसे विनंती करता हूँ कि आप समझदारी से उसी को वोट दें जिसका बैंकिंग नॉलेज हो और किसी के भड़का भड़काऊ भाषण पर विश्वास न करें चालीस साल के बैंकिंग एक्सपीरियंस में मैंने यह वादा करता हूँ कि जिस तरह मैंने बैंक को शुरू करके सौ करोड़ तक पहुँचाया था उसी तरह पूरी जान लगाकर कर छः छः महीने में पत्र संस्था को फिर से नॉर्मल कर दूंगा हमारी नम्रता पैनल को वोट देकर संचालक मंडल के रूप में आप आपकी सेवा करने का फिर से एक बार अवसर दें जय झूलला जय श्री राम